आबादी भी देखी है, वीराने भी देखे हैं। आबादी भी देखी है, वीराने भी देखे हैं। जो उजड़े और फिर न बसे, दिल वो निराली बसती है। दिल का उजड़ना सहल सही, बसना सहल नहीं जालिम। दिल का उजड़ना सहल सही, बसना सहल नहीं जालिम। बस्ती बसना खेल नहीं, बसते बसते बसती है। न इसको भूल कि मैंने तुझे किया तख्लीक, ये और बात है तू वक्त का खुदा ही सही। वो मेरी रूह में तहलील हो चुका है अर्श, वो मेरी रूह में तहलील हो चुका है अर्श। अगर वो मुझसे जुदा है, चलो जुदा ही से। तो इन अशआर से आप सबको अंदाजा हुआ होगा कि आज हम किस मौजू पर लब कुशाई करने जा रहे हैं। आदा बच्चों, कैसे आप सब? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मैं हूं आप सबका उर्दू मुअल्लिम खान ज़ाहिर। तो एक बार फिर मैं आप सबका दिल से इस्तकबाल करता हूं जेके बोसवाला की गन शॉट सीरीज में। तो बच्चों, आज हम जिस मौजू पर लब कुशाई करने जा रहे हैं, हमारे मौजू का जो आज का उन्वान है आप यहां पर देख सकते हैं, वो है फानी और अर्श। यानी इसमें हम पढ़ेंगे फानी की जो एक गजल है और अर्श सहबाई की जो दो गजलें हैं, उनकी तफहीम हम पढ़ेंगे, उनकी वजाहत हम यहां पर बिल्कुल सलीस और आसान अल्फाज में करने की कोशिश करेंगे। तो इससे पहले आप सब जानते हैं, इससे पहले हमने गालिब की दो गजलें पढ़ी और शाद की हमने एक गजल पढ़ी थी। और मैंने आपको वहां पर बताया था कि पिछले साल के पेपर में कौन से अशआर गालिब और शाद की गजलों से लिए गए थे। लेकिन याद रखना, ये जो हम आज पढ़ने वाले हैं, फानी की एक गजल और अर्श की दो गजलें, इनमें पिछले साल कोई शेर नहीं आया था। दैट मीन्स कि इस साल हो सकता है कि इनमें कोई ना कोई शेर आए, अशआर पूछे जा सकते हैं। ठीक है बेटा? तो लेकिन आपने करना क्या है, अगर आप चाहते हैं नोट हासिल करना, आपने बराह रास्त पीडब्ल्यू की ऐप डाउनलोड करनी है। वहां आप फ्री नोट्स डाउनलोड कर सकते हो हर एक सब्जेक्ट के। तो आज हम पढ़ने वाले हैं फानी की गजलें, लेकिन फानी की एक ही गजल है बेटा, और अर्श सहबाई की दो गजलें हैं जो हम आज पढ़ेंगे। ठीक है मेरी जान? तो बेटा, आज हम फानी की एक गजल और अर्श सहबाई की दो गजलें पढ़ेंगे, याद रखना। तो चलो बेटा, शुरू करते हैं, आगाज करते हैं आज के सबक का। यह है फानी बदायूनी। मैंने आपको इससे पहले भी कहा कि भाई मैं आपको इनकी अदबी खिदमात, इनकी हालात जिंदगी नहीं पढ़ाऊंगा। मैंने आपको वो पहले ही कहा है कि आपने करना क्या है, आप ये नोट्स आपने जरूरी याद नहीं करने हैं, क्योंकि ये आपको वहां चॉइस में आते हैं, आपको वहां चॉइस दी जाती है और आपकी अपनी मर्जी है आप कौन सा करो। तो मैंने आपको पहले ही बताया है कि भाई आप सिर्फ और सिर्फ नस्र के 5-6 नोट जो हैं वही आप याद करो, बाकी जो भी है आपने वो याद करने की जरूरत नहीं है। ठीक है बेटा? तो आगाज करते हैं। फानी बदायूनी जो है, याद रखना बेटा, फानी बदायूनी को उर्दू अदब में यासियत का इमाम या मायूसी का इमाम मैं कह सकता हूं। मायूसी का इमाम, यानी मायूसी का इमाम से मुराद यहां पर बेटा मुराद है कि इनकी जो पूरी शायरी है उसमें मायूसी पाई जाती है। असल में लफ्ज लिखा है वहां पर यासियत का इमाम। इनकी पूरी शायरी में जब हम अभी पढ़ेंगे आपको लगेगा कि भाई वाकई में फानी जो है वो बिल्कुल मायूस है, वो बिल्कुल नाउम्मीद है, और इसी वजह से उनके कलाम को पढ़कर उनको जो खताब या उनको जो लकब दिया गया वो मायूसी का इमाम या यासियत का इमाम उनको नाम दिया गया। तो चलो आगाज करते हैं, देखते हैं उनकी पहली गजल जो आपके निसाब में है। देखिए बेटा, मतला जो है मैंने आपको पहले ही कहा था कि आप अशआर को किस तरह याद रखोगे। आपने अशआर को हिफ्ज नहीं करना है, जरूरी नहीं है, आपने जरूरी नहीं इनको आप याद करो, लेकिन मैंने आपको ट्रिक बताई थी कि आपने करना क्या है, यहां से आप एक साइड से आप वो जो शुअरा हैं उनका लिस्ट बनाओगे एक साइड से, और इस साइड से आप एक और लिस्ट बनाओगे, ऊपर आप लिखोगे रदीफ। यानी हर एक शायर का आप यहां से रदीफ लिखोगे कि किसकी गजल का कौन सा रदीफ है। इससे आपको ये
अशआर जो है याद रहेंगे। जब आप वहां बोर्ड में क्वेश्चन देखोगे तो आप डायरेक्ट रदीफ पर नजर डालना कि भाई लास्ट में क्या है। अगर नहीं आती है, करे कोई है, तो आपको याद, अगर आपने किया होगा, याद अगर रहा होगा, तो आपको अंदाजा हुआ होगा कि भाई ये तो गालिब के अशआर है, या कैसे कैसे गया हूं वगैरह, आपको वहां अंदाजा होगा ये तो आतिश और शाद के अशआर है। सेम यहां पर भी आपने करना है। देखिए मतला, देखिए मैंने आपको कल कहा था, परसों कहा था मैंने, मतला किसे कहते हैं? तुलू होना, आगाज, गजल का आगाज होता है जो हम काफिया और हम रदीफ होता है। तो चलो पहले देखते हैं मतला के शेर में रदीफ क्या है और काफिया क्या है। दुनिया मेरी बला जाने महंगी है या सस्ती है, मौत मिले तो मुफ्त न लूं, हस्ती की क्या हस्ती है। यानी यहां पर लास्ट में जो है बेटा, यहां पर जो ये है ये रदीफ है, और है से पहले जो सस्ती, हस्ती, बस्ती वगैरह वगैरह जो है, इसके बगैर सस्ती, हस्ती, बस्ती, या एक और शेर है, या सस्ती फिर आया है, गोया कि सस्ती, बस्ती, हस्ती जो है बेटा ये काफिया है, ये इसमें काफिया है। मैंने आपको बताया था काफिया सिर्फ हम आवाज होते हैं, ये हम अल्फाज नहीं होते हैं। रदीफ हमेशा आखिर में आता है, और ये हम आवाज भी होते हैं, ये हम आवाज भी होते हैं, ये हम अल्फाज भी होते हैं, ये हम मानी भी होते हैं। तो यहां से आप इसको जरूरी नहीं है रदीफ, आप यहां से लिखोगे फानी, मिसाल के तौर पर यहां से आप लिख सकते हो फानी सस्ती है, हस्ती है, फानी। अगर इस तरह भी आप फानी एक बड़ी हस्ती है, आपने याद रखना है फानी एक बड़ी हस्ती है। जब वहां पर आप शेर में हस्ती है देखोगे तो आपको याद आएगा कि भाई ये तो फानी का शेर है। तो फानी क्या लिखना है? हस्ती है। फानी एक बहुत बड़ी हस्ती है। अगर मुझसे हो सका तो मैं इसी तरह की कुछ अल्फाज बनाऊंगा इन तमाम गजलों का, ताकि आपको आसान से वो याद रखो और आपको वो अशार याद रहेंगे। तो चलो बड़ा आगाज करते हैं, देखते हैं फानी क्या कहते हैं मतला वाले शेर में। देखिए दुनिया मेरी बला जाने महंगी है या सस्ती है, यानी शायर कहता है, आप लिखोगे वहां पर अगर शेर आएगा, शायर फानी अपने इस शेर में फरमाते हैं, या ये शेर फानी ने लिखा है जिसमें वो फरमा रहे हैं, या ये शेर फानी की गजल से लिया गया है और फानी की गजल का मतला है। वो इसमें फरमाते हैं क्या कि मेरी जो दुनिया है ये कैसी भी हूं, ये चाहे महंगी हूं, ये चाहे सस्ती हूं, मेरी दुनिया में, मेरी जिंदगी में चाहे कुछ भी चलता हो, उसको किसी चीज की परवाह नहीं है। और मौत मिले तो मुफ्त न लूं, अगर मुझे मौत आएगी मैं उसको मुफ्त नहीं लूंगा। मौत जब आती है उसके लिए हमने पैसे नहीं भरने पड़ते हैं, उसके लिए हमने मौत को हमने खरीदना नहीं पड़ता है, मौत के लिए हमें कोई चीज देनी नहीं पड़ती है, मौत मुफ्त में आती है। भाई उसका कोई भी वक्त हो सकता है, किसी भी हालत में बंदा जो है इंतकाल कर सकता है। अब देखो शायर क्या कह रहा है, मौत मिले तो मुफ्त न लूं, अगर मुझे मौत आएगी मैं उसको मुफ्त नहीं लूंगा, मुझे अगर चाहिए मैं मौत को भी खरीदूंगा पैसों से। गोया कि यहां पर जो फानी है वो मौत को तरजीह दे रहा है, किस पर? हस्ती की क्या हस्ती है। बेटा हस्ती से मुराद यहां पर है जिंदगी, ठीक है, यहां पर हस्ती से मुराद है जिंदगी, यहां पर है हस्ती जिंदगी। क्या कह रहा है अब शायद, देखो हस्ती की क्या हस्ती, यहां पर एक और हस्ती हुआ, यहां पर ये वाली हस्ती जो है बेटा ये अहमियत है, वैल्यू, ठीक है, ये अहमियत है। अब देखो शायर क्या कह रहा है, शायर कह रहा है मेरी दुनिया चाहे कैसी भी हूं, मुझे उससे कोई गर्ज नहीं, चाहे महंगी हूं चाहे सस्ती हूं, लेकिन अगर मुझे मौत मिले मुफ्त न लूंगा मैं उसको खरीदूंगा। हालांकि मौत जो है वो खुद आती है, मुफ्त में आती है, उसके लिए हमें कोई चीज देनी नहीं पड़ती है, लेकिन मौत को यहां पर तरजीह दी है किस पर? हस्ती की क्या हस्ती है, ये जो जिंदगी है इसकी कोई अहमियत नहीं है। गोया कि फानी ने दुनिया पर जो वैल्यू दी है वो किसको दी है? मौत को, जिंदगी को इसने, क्योंकि मैंने आपको इससे पहले भी कहा था कि जिंदगी की जो हकीकत है वो मौत है, जिंदगी की जो असल है वो मौत है। यहां पर फानी भी यही कह रहे हैं कि भाई मैं मरना चाहता हूं, अगर मुझे मरने के लिए पैसे भी देने पड़े मैं दूंगा, क्योंकि मुझे इस दुनिया की कोई वैल्यू नजर नहीं आती है, मुझे इस जिंदगी की, यानी हस्ती की क्या हस्ती है, भाई जिंदगी की कोई वैल्यू नहीं है। और जब हम गौर करते हैं इस चीज पर तो यह हकीकत भी है, इस जिंदगी की कोई हस्ती नहीं है,
اس हस्ती की कोई हस्ती नहीं है, इसकी कोई वैल्यू नहीं है। बंदा जिंदगी भर मेहनत करता है लेकिन आखिर में अंजाम हम उसका बुरा देखते हैं। आखिर में जब हम देखते हैं ला हासिल, कोई चीज हासिल नहीं होती है। जिंदगी भर आप देखिए, बचपन से लेकर बुढ़ापे तक, मरते वक्त तक आप देखिए कितनी इंसान जिद्दोजहद करता है, कोशिश करता है, लेकिन आखिर में हासिल जीरो होता है। आखिर में जब इंसान बुढ़ापे में आता है, बीमार होता है, तो उसका वो खुद अपने बलबूते पर कोई चीज खा भी नहीं सकता है, चल भी नहीं सकता है। तो इंसान की जिंदगी की कोई वैल्यू नहीं है। शायर कहता है कि दुनिया महंगी है या सस्ती, इससे मुझे कोई गर्ज नहीं। असल बात यह है कि मुझे मौत भी मुफ्त मिले तो कबूल नहीं करूंगा मैं। जिंदगी की असल हकीकत यह है कि इसकी कोई हैसियत नहीं, फिर भी जीने की ख्वाहिश गालिब रहती है ना। हमें मालूम है भाई जिंदगी की, दुनिया की कोई वैल्यू नहीं है। हमें यह भी मालूम है कि दुनिया ये खत्म होने वाली है, लेकिन फिर भी हम जिंदगी जी रहे हैं, फिर भी हम जिंदगी को अहमियत दे रहे हैं, फिर भी हम क्या कर रहे हैं, जीने की ख्वाहिश जो है हमें वो गालिब है। हम रोज जीने की ख्वाहिश करते हैं और रोज हम नई चीजों की ख्वाहिश करते हैं। तो सिंपल में याद रखना है, शायद यही कह रहा है कि मेरी जिंदगी चाहे कैसी भी हो, चाहे सस्ती हो, चाहे महंगी हो, चाहे कुछ भी हो, मुझे उससे कोई गर्ज नहीं है। लेकिन अगर मैं मर जाऊंगा, मरने के लिए मुझे कीमत भी देनी पड़ी, मैं दूंगा, क्योंकि इस दुनिया की कोई हैसियत, इस जिंदगी की कोई वैल्यू, यानी यहां शायर ने जिंदगी की हकीकत और इसकी बेसबाकी, भाई इसकी क्या वैल्यू है जो खत्म होने वाली है, कोई वैल्यू भी नहीं है। जब चीज, ये जिंदगी जो है ये इटर्नल नहीं है, ये दायमी नहीं है, इसीलिए शायर कह रहे हैं इसकी कोई वैल्यू नहीं है। दूसरा शेर देखिए, आबादी भी देखी है, वीराने भी देखे हैं। शायर एक यहां पर अपना तजुर्बा शेयर कर रहा है, साझा कर रहा है, एक्सपीरियंस शेयर कर रहा है जो उसने लाइफ में देखा है। क्या? आबादी भी देखी है, मैंने ऐसी बस्तियां भी देखी हैं जो आबाद हैं या जो आबाद थी, जो वेल डेवलप्ड थी। और इतना ही नहीं, वीराने भी देखे हैं, और उन बस्तियों को मैंने वीरान होते हुए भी देखा है। मिसाल के तौर पर दूसरा फिर मैं आगे बताऊंगा, जो उजड़े और फिर न बसे। लेकिन अगर एक ऐसी बस्ती है जो अगर उजड़ जाए और फिर न बसे, दिल वो निराली बस्ती है। शायर कह रहा है मैंने आबाद बस्तियों को वीरान होते हुए देखा, मैंने वीरान बस्तियों को आबाद होते हुए देखा, वो फिर से बस जाती हैं। लेकिन दिल की जो निराली बस्ती, निराली मतलब सबसे जुदा, निराला मतलब जुदा, अनोखा, यूनिक, ठीक है, जुदा, अनोखा या अनोखी या यूनिक भी आप लिख सकते हो। क्या कह रहा है शायर? यानी जो दिल की बस्ती है, ये वो निराली बस्ती है, ये वो अलग दुनिया, दिल की दुनिया जो है ना ये अलग है, दिल की बस्ती जो है ये अलग है। अब ये कह रहा है हर चीज अगर वीरान होती है, बस्ती अगर वीरान होती है, फिर मेहनत करते हैं, उसको हम फिर बसाते हैं। लेकिन अगर एक बार दिल की बस्ती उजड़ गई, ये फिर से ये फिर बस्ती नहीं है। यानी दिल अगर एक बार टूट जाता है, इसका जुड़ना काफी मुश्किल है। तो कोशिश रहनी चाहिए कि हम दिलों को तोड़ना नहीं, दिलों को जोड़ना सीखो। हमेशा कोशिश रहनी चाहिए कि हम एक दूसरे के दिलों को जोड़े, दिलों को जोड़ने का काम करना चाहिए, तोड़ने का काम नहीं करना चाहिए। लेकिन ऐसा भी होता है कभी कभी एक लफ्ज से, क्योंकि दिल जो है ये इतना नाजुक होता है, जो मैंने आपको गालिब का शेर भी कहा था, दिल ही तो है न संगो खिश्त। भाई इसको दर्द होगा, इसको तकलीफ होगी, दिल टूटेगा, यही कह रहा है शायर। लेकिन अगर दिल की बस्ती एक बार उजड़ जाती है, इसका बसना फिर बहुत मुश्किल होता है, बहुत मुश्किल होता है। ये कंप्रोमाइज करता है फिर, लेकिन ये उस जो इसकी अपना वो मकाम होता है, अपनी वो कैफियत होती है, वो फिर वहां पर नहीं पहुंचता है। तो कोशिश रहनी चाहिए कि हम दिलों को तोड़े नहीं, बल्कि दिलों को जोड़ने वाला हमने बना है। और हमें दुनिया में भेजा भी इसीलिए गया है कि भाई आप दिलों को जोड़ना सीखो। तो शायद यही कह रहा है, अगर दिल की बस्ती एक बार उजड़ गई तो मुश्किल है कि हम इसको फिर से वापस ला सकते हैं, मुश्किल है कि हम इसको फिर से जोड़ सकते हैं। शायर कहता है कि मैंने आबाद बस्तियां भी देखी हैं और वीरानियां भी देखी है, लेकिन सबसे अजीब दिल की बस्ती है, एक बार ये उजड़ जाए तो दोबारा आबाद नहीं हो सकती है। ये हकीकत भी है, ये फिर दोबारा आबाद, मिसाल
आप देखिए यहां पर हम आबादी, हम एक यहां पर मिसाल ले सकते हैं, आपने पढ़ा होगा, सुना होगा, जो जापान है वहां जो हिरोशिमा नागासाकी में जो पहला एटम बम गिराया गया था, और वहां पर जो आज भी जब हम रिसर्च करते हैं, सुनते हैं, देखते हैं, कहा जाता है जिस जगह पर, जिस हिरोशिमा और नागासाकी पर जो हमला हुआ था, एटम बम गिराया गया था, वहां आज भी जो फर्टाइल जमीन नहीं है, जरखे जमीन नहीं है, वहां से वो फसल नहीं उगती है, वहां जो बच्चे जन्म लेते हैं, कोई लंगड़ा है, कोई अंधा है, वगैरह वगैरह। लेकिन अब आज जब हम देखते हैं जापान कहां पहुंचा, अगरचे उन पर हमला हुआ, लेकिन आज जापान का नाम पूरी दुनिया में है। भाई क्या आपने पहनी है वॉच, मेड इन जापान, आपने शर्ट पहनी है, मेड इन जापान। हम देखते हैं यहां आप मेट्रो का सिस्टम देखिए, मेड इन जापान। तो कहना मुझे यह है कि कितना बड़ा हमला हुआ था उस बस्ती पर, लेकिन वो फिर आबाद हो गई। लेकिन दिल की बस्ती अगर एक बार उजड़ गई, ये फिर बस्ती नहीं है। तो कोशिश रहनी चाहिए कि हम इसमें दिल की वीरानी और टूटने के बाद न संभलने की कैफियत को बयान किया गया है। जान सी शय बिक जाती है, शय बेटा चीज को कहते हैं, यहां पर जान को, जिंदगी को एक चीज कहा गया है। जान सी शय बिक जाती है एक नजर के बदले में, यहां पर महबूब का जिक्र है। ए मेरे महबूब, अगर आप मेरी तरफ एक नजर करोगे तो मैं अपनी जान भी आप पर कुर्बान करूंगा, फिदा करूंगा। मिसाल अगर हम इसको हकीकी मानों में लेंगे, अगर अल्लाह मियां की एक नजर करम हम पर हुई, तो भाई ये जान का सौदा कोई बड़ी बात उसके लिए नहीं है, क्योंकि जान दी हुई है उसी की, अल्लाह मियां की जान दी हुई है। तो अगर अल्लाह मियां हम पर रहम की एक नजर करेगा, तो उसके लिए अपनी जान का नजराना पेश करना कोई बड़ी बात, कोई बड़ा सौदा नहीं है। यही कह रहे शायर। शायर कहता है, या महबूब अगर लेंगे हम, कि महबूब की एक नजर के बदले में इंसान अपनी कीमती जान भी देता है, या इंसान अपनी कीमती जान भी लुटा देता है। आगे मर्जी गाहक की, क्या कह रहा है, गाहक कौन है यहां पर, महबूब, खरीदने वाला, गाहक, ठीक है बेटा, गाहक किसे कहते हैं, खरीदने वाले की। आगे मर्जी गाहक की, उन दामों तो सस्ती है। ये फिर उस महबूब की मर्जी है कि वो किस दाम से, या हम कह सकते हैं वो किस नजर से मेरी तरफ देख रहा है। अगर अल्लाह मियां ने हम पर नजर रहम किया या नजर की, अब ये अल्लाह ही जानते हैं वो हम पर गुस्सा हो रहे हैं, अल्लाह को हमसे मोहब्बत है इसीलिए देख रहे हैं, ये अलग बात है। लेकिन शायर कह रहा है कि नजर ही काफी है मेरे लिए, और मैं इस एक नजर के बदले अपनी जान भी कुर्बान करने के लिए तैयार हूं। बाकी सब कुछ गाह के महबूब की मर्जी पर है। इस हिसाब से तो ये सौदा बहुत, यानी ये सौदा बिल्कुल सस्ता है, अगर हम महबूब की एक नजर के बदले अपनी जान का नजराना पेश करेंगे। मतलब ये कि इश्क में जान की कीमत भी कुछ नहीं रहती है ना। इश्क जो है, जब इंसान का इश्क चाहे हकीकी हो मजाजी हो, जुनून की हद तक जब इश्क बढ़ जाता है, तो वहां पर जान का नजराना पेश करना कोई बड़ी बात नहीं है। यही शायर कह रहा है कि एक नजर के बदले में हम अपनी पूरी जान या अपनी जिंदगी, अपनी जान का नजराना पेश कर सकते हैं। जग सोना है, जग दुनिया, जग कहते हैं बेटा दुनिया को, जग दुनिया, जग सोना है, सोना मतलब वीरा, जग सोना है तेरे बगैर। सोना बेटा किसे कहते हैं, ये वो वाला सोना नहीं है जो हम लगाते हैं, या ये सोना नहीं है स्लीपिंग, सोना वीरान। क्या कह रहा है शायर, जग सोना है ए मेरे महबूब, मेरी जो दुनिया है ये वीरान है। किस तरह, तेरे बगैर, आपके जाने के बाद मेरी दुनिया वीरान हो चुकी है। आंखों का क्या हाल हुआ, और आपके जाने के बाद जो मैंने आंसू बहाए उससे मेरी आंखों का क्या हाल हुआ, ये मैं ही जानता हूं। ए मेरे महबूब, आपके जाने के बाद मेरी जिंदगी, मेरी दुनिया जो है वीरान पड़ चुकी है, और आंखें जो है उनका बुरा हाल हो चुका है। जब भी दुनिया बसती थी, यानी जब आप मेरे साथ थे, तब भी दुनिया आबाद थी, तब भी दुनिया का कारवां चल रहा था, अब भी दुनिया बसती है। यानी आज आप मेरे साथ नहीं हो, लेकिन आज भी दुनिया का, यानी कोई मरता है क्या दुनिया का कारवां रुकता है, नहीं। कोई आपसे जुदा होता है क्या दुनिया का कारवां रुकता है, नहीं। शायर भी यही कह रहा है, सिर्फ मेरी दुनिया वीरान है, बाकी सब कुछ काम चल रहा है, कारवां जो है दुनिया का ये चल रहा है। जब भी दुनिया बसती थी, अब भी दुनिया बसती है। शायर महबूब से मुखातिब होकर कहता है कि तेरे बगैर सारा जहां सुनसान लगता है, वीरान लगता है,
मेरी आंखों की कैफियत यह है कि पहले भी दुनिया को देखती थी, या मेरी आंखों ने इस दुनिया को पहले भी देखा है और अब भी देख रही है, मगर तुझे न पाकर सब कुछ वीरान, आप मेरे साथ नहीं हो। पूरी दुनिया मेरे सामने है, मैंने उस वक्त भी देखा था जब आप मेरे साथ थे, मैं आज भी देख रहा हूं जब आप मेरे साथ नहीं हो। लेकिन मेरी दुनिया जो है ये आबाद नहीं है, ये वीरान है, सुनसान है। यहाँ आशिक की तन्हाई और बेरंगी दिखाई गई है कि आशिक खुद की तन्हाई का यहाँ पर उस कैफियत को यहाँ पर जिक्र कर रहा है। आगे बढ़ते हैं। आंसू थे सो खुश्क हुए, ए मेरे महबूब आपके जाने के बाद जो मेरी आंखों का हाल हुआ था, मेरे जो आंखों में जो वो कहते ना वो आंसुओं के जो समुंदर थे वो खुश्क हो गए। आंसू थे सो खुश्क हुए, जी है कि उमड़ आता है, और मेरा दिल जो है इसमें गम का बोझ है, ये उमड़ आता है। ठीक है, दिल पे गठासी छाई है, खिलती है न बरसती है। बादल, ठीक है, खिलना और बरसना, यानी जब हम आसमान पर बादल देखते हैं तो हमें मालूम होता है कि भाई अभी बारिश होगी। शायर कुछ और कह रहा है, क्या कह रहा है? शायर कहता है कि आंसू तो आंखों से खुश्क हो गए, आंसू के जो समुंदर मेरे आंखों में थे वो तो रोते रोते तो वो खत्म हो गए, खुश्क हो गए, मगर दिल की घुटन जो है और गम का बोझ कम नहीं हुआ। आंसू खत्म हुए लेकिन दिल में जो बोझ था आपकी जुदाई का, आपके फिराक का जो गम था, वो आज भी उतना ही है, वो और बढ़ रहा है। दिल का हाल ऐसा है, और मेरे दिल की कैफियत ऐसी है, हाल ऐसा है। क्या? दिल का हाल ऐसा है जैसे बादल छाए हुए, घटा जैसे बादल छाए हुए हैं, लेकिन न खिलते हूं न बरसते हूं। जब इंसान के दिल में भार होता है, गम होते हैं, तो इंसान आंखों से रोता है, लेकिन जब इसकी आंखों से आंसू ही खत्म हुए, जिस तरह बादल होते हैं, पता है हमें कि बादल होने के बाद बारिश बरसेगी, लेकिन शायर कह रहा है कि नहीं, अब मैं रोना चाहता हूं, मैं आंसू बहाना चाहता हूं, लेकिन वो आंसू पहले से ही खुश्क हो चुके हैं, और मेरे दिल में जो है गम का बोझ जो है ये कम नहीं हो रहा है, लेकिन न खिलते हों न बरसते हों। बादल दिल में जो है मेरे गम के बादल छाए हुए, लेकिन ये जाहिर नहीं हो रहे हैं। ठीक है, दिल की बेसुकूनी और कर्ब का बयान यहां पर किया गया है। दिल का उजड़ना सहल सही, बसना सहल नहीं जालिम। दिल तोड़ना आसान बात है, दिल जल्दी टूट जाता है, ये आसान बात है। अगर हम मिसाल कोई एक लफ्ज से हम एक रिश्ते को तोड़ देते हैं, एक लफ्ज से हम दिल को दुखाते हैं, एक लफ्ज से, एक वर्ड से, एक जुमले से दिल टूट जाता है, यह आसान बात है ना, आसान बात है। लेकिन बसना सहल नहीं जालिम, जालिम ये महबूब भी हो सकता है, वो शख्स भी हो सकता है। ए मेरे जालिम महबूब, दिल टूटना कोई बड़ी बात नहीं है, ये जल्दी ऐसे 2 मिनट में, अगर मैं भी अल्लाह बचाए मेरी जबान से कोई ऐसा लफ्ज लगे निकले तो आपका दिल टूट सकता है, या कोई आप में से कोई कुछ मुझे ऐसा कहे तो दिल टूट सकता है। यार दिल ही तो है, न संगो खिश्त, ये कोई पत्थर थोड़ी है, कोई ईंट थोड़ी है, टूटेगा। ये कहते हैं दिल का उजड़ना सहल सही, ये दिल की बस्ती जो है ये जल्दी उजड़ जाती है, लेकिन बस्ती है जल्दी नहीं है। बसना सहल नहीं जालिम, बस्ती बसना खेल नहीं, बसते बसते बस्ती है। क्या? बस्ती सोसाइटी, एक सोसाइटी वीरान हो गई, लेकिन धीरे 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 फिर वो बस्ती है। यानी उस सोसाइटी को, या आप देखिए हिरोशिमा नागासाकी, आप देखिए वो कितने बरसों बाद, कितने सालों बाद हम देखते हैं कि हिरोशिमा नागासाकी जो है वो धीरे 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 वो वीरान बस्ती जो है आबाद हो गई। अब यहां कहते हैं जब उस बस्ती में बहुत टाइम लगा, सेम यहां दिल का मामला भी है कि दिल जो है, दिल की बस्ती जो है ये जल्दी बस्ती नहीं है। इसी तरह कह रहे हैं बस्ती बसना खेल नहीं, बसते बसते बस्ती है। जिस तरह एक बस्ती वीरान होती है, जो मैंने आपको कहा हिरोशिमा नागासाकी का जब हम वाकया पढ़ते हैं तो वो धीरे धीरे आज डेवलप हुए, धीरे धीरे वो जो वीरानी है वो आबाद हुए। अब जो दिल की बस्ती है इसमें भी बहुत वक्त लगता है। दिल की जो जख्म है इसका मरहम बहुत मुश्किल है, इसको हील करना बहुत मुश्किल है। शायर कहता है कि दिल का उजड़ जाना तो आसान है ना, एक बात से, एक लफ्ज से दिल टूट जाते हैं, लेकिन दोबारा आबाद होना बहुत मुश्किल है। इसलिए कोशिश रहनी चाहिए कि हम दिलों को तोड़े नहीं, बल्कि दिलों को जोड़ने का काम हम सब ने करना है। जैसे दुनिया की बस्तियां वक्त लेकर आबाद होती हैं, वैसे ही दिल की बस्ती भी बहुत बहुत वक्त लगता है, बहुत मेहनत लगती है फिर से रिश्तों को जोड़ने में।
بہت وقت لگتا ہے اس ٹوٹے ہوئے دل کو پھر سے واپس لانے میں. تو کوشش یہی رہنی چاہیے. کیا کہہ رہا ہے یہاں پر؟ ٹوٹے ہوئے دل کو سنبھالنے کی دشواری بیان یہاں پر اس میں کی گئی ہے. تو دل کی بات ہو رہی ہے یہاں پر. اور آخر میں اس مقطع میں کیا کہہ رہے ہیں شاعر؟ فانی جس میں آنسو کیا؟ دل کے لہو کا کال نہ تھا. بیٹا کال کہتے ہیں قحط کو، قحط، خشک سالی. فانی خود کو کہہ رہے ہیں اے فانی، آپ میں آنسو ہی نہیں بلکہ دل کے لہو کا کال نہ تھا، جو میرے میں خون کے آنسو، لہو خون کے کہتے ہیں، لیکن اب وہ قحط چھایا ہوا ہے. اب میری آنکھوں سے جو آنسو ہیں وہ خشک ہو چکے ہیں. پانی جس میں آنسو کیا؟ دل کے لہو کا کال نہ ہو یا کال نہ تھا. ہائے وہ آنکھ اب پانی کی 2 بوندوں کو ترستی ہے. یعنی میرا دل جو ہے، میری آنکھیں جو ہیں وہ خون کے آنسو روتی تھی، لیکن اب قحط چھایا ہوا ہے، اب خشک پڑ چکی ہے میری آنکھیں، اور اب میری آنکھیں جو ہے 2 بوندوں کے لیے بھی، 2 آنسوؤں کے لیے بھی ترس رہی ہے. اے میرے محبوب، آپ کے جانے کے بعد جو میرا حال ہوا، اور آج میری حالت یہی ہوئے کہ میری آنکھیں 2 بوندوں کے لیے بھی، وہ آنکھ اب پانی کی 2 بوندوں کے لیے بھی ترس رہی ہے. شاعر اپنے کلام کو انجام دیتے ہوئے کہتا ہے کبھی میری آنکھیں یا کبھی میری آنکھ ایسی تھی کہ آنسو ہی آنسو ہوا کرتے تھے، گویا خون کے چشمے بہتے تھے، لیکن اب وہی آنکھ 2 قطرے آنسو کے لیے ترس گئی ہے. ایسا وقت ہوتا ہے، ایسی سچویشن لائف میں آتی ہے، انسان کو رونا پڑتا ہے، کیونکہ انسان جو ہے یہ چیزوں کو جلدی محسوس کرتا ہے، یہ چیزوں کو جلدی اڈاپٹ کر لیتا ہے، اور یہی وجہ ہے کہ ہمیں پھر آنسو بہانے پڑتے ہیں. ایسے حادثات لائف میں ہوتے ہیں، ایسے واقعات ہماری زندگی میں آتے ہیں، اور یہی وجہ ہے. شاعر بھی یہی کہہ رہا ہے کہ بھائی میں نے اتنا رویا ہے، میری آنکھوں کی حالت ایسی ہو گئی ہے کہ آج میری آنکھیں 2 بوندوں کے لیے بھی ترس رہی ہیں. تو مجھے امید ہے کہ فانی کی جو یہ ایک غزل ہے بیٹا، یہ آپ نے اچھے سے سمجھی ہوگی. تو بس آسانی سے اس بار تو اس میں کوئی نہ کوئی شعر آنے والا ہے. چلو بیٹا، اس کے بعد ہم پڑھیں گے، کیا پڑھیں گے؟ اس کے بعد ہم ارض صہبائی کی غزل پڑھیں گے. ارض صہبائی کی 2 غزلیں ہیں، لیکن یہاں پر کیا لکھا ہے؟ خواب وہ نہیں جو آپ سوتے ہوئے دیکھتے ہیں، خواب وہ ہیں جو آپ کو سونے نہیں دیتے. ٹھیک ہے؟ یعنی خواب آپ کے ایسے ہونے چاہیے جو آپ کو کبھی سونے نہ دے، جو آپ کو بے چین رکھے، جو آپ کے دل کو مضطرب رکھے، بے چینی میں رکھے کہ نہیں یار، میرے جو خواب ہیں ان کو میں نے کسی بھی حال میں حاصل کرنا ہے، میرے جو خواب ہیں ان کو مجھے حقیقت میں بدلنا ہے. تو یہی شاعر کہہ رہا ہے کہ خواب وہی ہوتے ہیں جو آپ کو سونے نہیں دیں گے. ٹھیک ہے؟ چلو بڑا، ارض صہبائی کی 2 غزلیں جو ہے ہمارے نصاب میں، وہ ہم پڑھنے کی کوشش کریں گے. اس سے بھی کوئی بھی شعر بورڈ میں نہیں پوچھا گیا تھا، لیکن اس بار چانس ہے، کیونکہ پچھلے سال میں نہیں آئے تھے ان کے اشعار. اس سال تو مجھے لگتا ہے اس سال تو کوئی نہ کوئی ان دونوں شاعروں سے کوئی نہ کوئی شعر پوچھا جائے گا. چلو آغاز کرتے ہیں، دیکھتے ہیں کہ فانی کی غزل کا پہلا شعر کیا ہے. پہلی غزل کا پہلا مطلع دیکھیے. اب یہاں پر دیکھیے بیٹا، مطلع کیا ہے؟ کون سا وہ زخم دل تھا. یہ سب شاعر یہی باتیں ہو رہی ہے. کون سا وہ زخم دل تھا جو تر و تازہ نہ تھا. اب یہاں پر نہ تھا، نہ تھا، یہ ردیف ہے بیٹا. اب شاید جب ہم میر تقی میر کی یہ غزلیں پڑھتے ہیں وہاں پر بھی یہ ریپیٹ ہو رہا ہے. وہاں پر بھی نہ تھا، وہاں پر تھا ہے، یہاں پر نہ تھا ہے. تو بس تھوڑا آپ نے ڈفرنس یاد رکھنی ہے. یہاں پر نہ تھا ہے، وہاں پر تھا. اور قافیہ کیا ہے اس میں بیٹا؟ تر و تازہ، اندازہ، یہ قافیہ ہے. ٹھیک ہے؟ سمپل یاد رکھنا ہے کہ لاسٹ میں جو ہے، مطلع کے لاسٹ میں کون سے الفاظ آتے ہیں جو ہم معنی، جو ہم آواز، جو ہم الفاظ ہوتے ہیں، اس کو ہم ردیف کہتے ہیں. اور ردیف سے پہلے قافیہ آتا ہے جو صرف ہم آواز ہوتے ہیں. ان کی میننگ بالکل ڈفرنٹ ہوتی ہے. اب شاعر کیا کہہ رہا ہے؟ کون سا وہ زخم دل تھا. دل کو بہت سارے زخم لگ چکے تھے، اور ہر ایک زخم تازہ ہے، آج بھی تازہ ہے. کون سا وہ زخم دل تھا جو تر و تازہ نہ تھا. اب میں کتنے آپ کو زخم بتاؤں جو آج بھی کیا ہے؟ ہرے ہیں، جو آج بھی تازہ ہیں. زندگی میں اتنے غم تھے جن کا اندازہ نہ تھا. انہیں یہ کہہ رہا ہے کہ میں کس کس زخم کا، کس کس غم کا، کس کس دکھ کا آپ کے سامنے ذکر کروں. ہر ایک غم جو ہے، ہر ایک زخم جو ہے وہ آج بھی تر و تازہ ہے. زندگی میں اتنے غم تھے جن کا اندازہ نہ تھا. ٹھیک ہے؟ شاعر کہتا ہے کہ میرے دل پر ایسا کوئی زخم نہیں تھا جو تازہ نہ ہو.
मेरी जिंदगी गमों से भरी हुई थी और ये गम इतने ज्यादा थे कि मुझे उनका अंदाजा भी मुझे मालूम ही नहीं कि भाई मुझे जिंदगी में कितने गम मिले हैं, किसने कितने गम, किसने कितने दुख दिए हैं। दूसरा शेर देखिए, हम निकल सकते भी तो क्यों कर हिसारे जात से। वाह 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 वाह, बेहतरीन शेर है बेटा। हिसारे जात से मुराद है कैद खाना, यानी अपनी जात का कैद खाना, पिंजरा, हिसार, कैद खाना, कैद खाना या जाती कैद खाना। यानी शायर कह रहा है हम निकल सकते भी तो क्यों कर हिसारे जात से, सिर्फ दीवारें ही दीवारें थी, दरवाजा न था। समझो इस शेर को, क्या कह रहा है शायर। बेटा पहले मुझे बताओ दीवार क्या इंडिकेट करती है। मिसाल के तौर पर यहां पर ये चारों तरफ बाउंड्री है, दीवारें लगी हुई है। आप जिस कमरे में अभी ये देख रहे हो वहां पर चारों तरफ जो है हर तरफ दीवार ही दीवार है, लेकिन एक दरवाजा भी है। अब दरवाजा और दीवार क्या है, शायर ने दोनों चीजों का जिक्र किया है। ये दरवाजा दीवार जो है बेटा ये एक रुकावट है। मिसाल यहां पर दीवार लगी हुई है, मैं कहीं नहीं जा सकता। ये दीवार मतलब क्या है, रुकावट। अब इसने क्या कहा यहां, इसने कहा दीवार है, दैट मीन्स की मुश्किल है। मैं बताऊंगा अभी। दूसरी बात, यहां दरवाजा है, आपके घर में दरवाजा जहां आप बैठे हो, दरवाजा ये एक अलामत है उम्मीद की, होप। आपको मालूम है मैं दरवाजा खोलूंगा, बाहर एक नई दुनिया है, बाहर आजाद हूं मैं। लेकिन शायद देखो क्या कह रहा है, हम निकल सकते भी तो क्यों कर हिसारे जात से, कि मैं या हम अपनी ही जात में कैद है। ऐसा होता है, इंसान कभी कभी अपने ही आप में बाउंड होता है और इंसान को मालूम ही नहीं होता, यार मुझे नहीं मालूम कि मेरे साथ क्या हो रहा है, ये कुछ समझ नहीं आ रहा है। मैं खुश हूं, मेरे पास सब कुछ है, लेकिन अपने ही जात के कैद खाने में इंसान बंद होता है। अब शायर कह रहा है कि मैंने कोशिश की, मैं कोशिश कर रहा हूं कि अपने इस जाती, इस दुखों के, इस गमों के कैद खाने से बाहर निकलूं। आप ये मत समझो कि मैं कोशिश नहीं कर रहा हूं, नहीं मैंने कोशिश की, लेकिन सिर्फ दीवारें ही दीवारें थी, दरवाजा न था। मैंने बहुत कोशिश की लेकिन सिर्फ मुश्किलें थी, मैंने बहुत कोशिश की लेकिन सिर्फ रुकावटें थी। वहां पर कोई उम्मीद का दरवाजा मुझे दिखा नहीं, यानी कोई होप मुझे नहीं दिखी, कोई रास्ता मुझे ऐसा नहीं दिखा जहां से मुझे लगेगा कि भाई मेरे जो गम है, मेरे जो दुख है वो दूर हो जाएंगे। बेहतरीन शेर है। शायर कहता है कि हम अपनी जात के कैद खाने से निकल ही कैसे सकते हैं, हमारे चारों तरफ बस दीवारें ही दीवारें थी। ये कैद खाना है, हर तरफ दीवार है, हर तरफ रुकावट है, कैसे निकलते बाहर। अपनी जात है ना, इंसान अपनी ही जात में, आप लोगों ने भी कभी ना कभी इस चीज को नोटिस किया होगा कि जैसे अपने ही आप में हम बाउंड है, अपने ही आप में हम वो कैद, अपने ही जाती कैद खाने में बंद है हम। तो शायर कह रहा है अपनी जात के कैद खाने से निकल ही सकते हैं, हमारी चारों तरफ बस दीवारें ही दीवारें थी, मगर दरवाजा नहीं था, कोई उम्मीद नहीं दिख रही थी। इंसान कभी कभी हम, अरे भाई यार आपने ज्यादा ही ये नाउम्मीदी लगा रखी है, आप ज्यादा ही गमगीन हो। आप, कोई कहता होगा आपको, अपना रिश्तेदार, अपना दोस्त, अपना भाई, क्या आपने ये गमों की आत्मा आपने लगा रखी है, दुखी आत्मा आप बनी हुई है, बने हुए हो, आप क्यों ऐसे हो, आप नाउम्मीद क्यों हो, आपको डिप्रेशन क्यों है, आपको ये जहनी दबाव क्यों है, आप स्ट्रेस में क्यों हो। कहते हैं ना हमें सभी, आप कोशिश करो, गो अहेड। लेकिन यार उनको नहीं मालूम, यार हमने कोशिश की होती है, इस इंसान ने कोशिश की होती है कि मैं अपने इस कैद खाने से बाहर निकलूं, लेकिन उसको बाहर भी फिर रुकावटें दिखती है, उसको कोई होप, उसको कोई उम्मीद नहीं दिखती है। यही शायर कह रहा है यहां पर, मतलब ये कि इंसान अपने वजूद और अपने दुखों में इस तरह कैद है कि रिहाई का कोई रास्ता नहीं दिखाई देता है। अब बेटा ये जो ना, ये यहां पर जहनी दबाव के बारे में जिक्र है, डिप्रेशन। अब ज्यादा डिप्रेशन क्यों है, ज्यादा दुख गम क्यों है, ज्यादा ये जो मसाइब मुश्किलात क्यों हैं, इसकी वजह यह है, वो कहते हैं ना कि मोर एक्सपेक्टेशंस मोर डिप्रेशन। जितनी आपकी एक्सपेक्टेशंस बढ़ जाएंगी, याद रखना बच्चों, हेलो बच्चों याद रखो, आप जितनी एक्सपेक्टेशंस ज्यादा रखोगी उतना डिप्रेशन आएगा, उतना आप लोग जहनी दबाव के शिकार हो जाओगे। तो एक्सपेक्टेशंस कम रखो, आरजुएं कम रखो, ख्वाहिशात कम रखो, सुकून मिलेगा, इत्मीनान मिलेगा। लेकिन हमें ज्यादा चाहे, ज्यादा की हमें चाहे, हम ज्यादा ख्वाहिशात की हमें चाहे, ज्यादा चीजों की हमें चाहे, वजह यही है इंसान जो है ये डिप्रेस्ड है, ये डिप्रेशन का शिकार है। भाई इंसान को मालूम है यार यहां से भी इंसान
डिस्टर्ब है, डिस्ट्रैक्ट हुआ है, यार मैं यहाँ जाऊं, इस रास्ते में जाऊं, यहाँ से जाऊं, यहाँ से जाऊं, यार मैं कौन सा रास्ता इख्तियार करूं, मुझे क्या करना है 10th के बाद, मुझे मेडिकल लेना है, मुझे कॉमर्स लेना है, मुझे आईएएस के लिए प्रिपेयर करना है, मुझे आर्ट्स लेना है, यार कुछ समझ नहीं आ रहा है। तो खुद को आपने डिस्ट्रैक्ट नहीं करना है, एक ही रास्ता चूज करो, वन विजन रखो, ब्रॉड विजन रखो, एक ही मनसब पे आपने काम करना है, आपको जिंदगी में इत्मीनान मिलेगा, आपको जिंदगी में सुकून मिलेगा। चलो आगे बढ़ते हैं। उसकी आंखों से नुमाया थी मोहब्बत की चमक। देखो अब आप कहोगे सर ये क्या, पहले शेर में महबूब का जिक्र है, उस दूसरे शेर में कयामत का जिक्र, तीसरे शेर में वो कह रहा है कि महबूब जुदा हो गया, चौथे शेर में कह रहा है कि महबूब वापस आ गया, पांचवें शेर में वो अल्लाह का जिक्र कर रहा है। ये गजल की खुसूसियत है। जब आपने गजल का नोट पढ़ा होगा, गजल की खुसूसियत या क्वालिटी यही है कि इसका हर एक शेर मानी के एतबार से जुदा होता है, हर एक शेर का अलग अलग मानी हो सकता है या होता है, वही गजल की क्वालिटी है। इसीलिए गजल और नज्म में फर्क है। नज्म में एक ही मौजू होता है, एक ही हेडिंग के तहत जो है पूरी शायरी होती है। उसकी आंखों से नुमाया थी मोहब्बत की चमक, उसकी इशारा है यहां पर थर्ड पर्सन, मोहब्बत, महबूब का जिक्र है। क्या, मेरा जो महबूब है उसकी आंखों से मोहब्बत की चमक दिख रही थी, लेकिन कौन सी मोहब्बत, प्योर लव, सादगी, खुलूस। क्या कह रहा है, उसकी आंखों से नुमाया, जाहिर, नुमाया मतलब बेटा जाहिर, दिख रहा था। क्या, मोहब्बत की चमक दूर से उसकी आंखों से दिख रही थी, लेकिन उसके चेहरे पर नई तहजीब का गाजा न था। नई तहजीब जो न्यू कल्चर है, आज का मॉडर्नाइजेशन जो है, मॉडर्न दौर जो है, और चेहरे के बारे में कहा यहां पर, उसके चेहरे पर नई तहजीब का गाजा बेटा एक किस्म का पाउडर है जो चेहरे पे लगाते हैं, इससे चेहरा जो है खूबसूरत हो जाता है। अब यहां पर बनाव सिंगार का जिक्र हो रहा है कि मेरा जो महबूब है उसकी आंखों से दूर से ही उसकी आंखें जो है खूबसूरत थी और मोहब्बत की चमक दिख रही थी, लेकिन खूबसूरती यहां पर बयान हो रही है महबूब की। दूसरी तरफ वो कह रहा है कि उसका जो चेहरा है वो खुद ही खूबसूरत है। उस पर जो न्यू कल्चर जो आया है, यहां पर जो मॉडर्न जो बनाव सिंगार हम करते हैं अपने आप को, जो हम वो जो बनावट है, बनावटी जो हम खूबसूरती बनाते हैं, तो शायर कह रहा है कि मेरे महबूब पर ये सब चीजें उसने ऐसा नहीं किया था, वो बिल्कुल सिंपल था। उसकी सादगी का यहां पर जिक्र हो रहा है, उसकी असल हकीकी खूबसूरती का जिक्र हो रहा है। कह रहा है कि मेरे महबूब के चेहरे पर नई तहजीब का जो पाउडर है, नई तहजीब का जो बनाव सिंगार जिन तरीकों से हम करते हैं, कहते हैं कि मेरा महबूब ऐसा नहीं था। शायर महबूब की आंखों की तारीफ करते हुए कहता है उसकी आंखों में मोहब्बत की सच्ची और कुदरती चमक थी। ठीक है, उसके चेहरे पर बनाव सिंगार या बनावटी तहजीब का गाजा, जो मैंने आपको अभी कहा, गाजा एक किस्म का पाउडर है, सिंगार का पाउडर है, खूबसूरती का मसनूई रंग है ना। कोई प्रश्न ये में लगा हुआ हम वाल पटी, तो इंसान पहले खुद कुछ और दिखता है, बाद में जब इंसान बनाव सिंगार करता है तो फिर वो कोई और ही होता है। तो शायर यही कह रहा है कि नहीं यार, मेरा जो महबूब है कुदरती इसमें वो खूबसूरती है, इसने कोई बनाव सिंगार नहीं किया है। अच्छा शेर है ना, अर्श उनकी झील सी आंखों का इसमें क्या कसूर। मेरा महबूब जो है उसकी आंखों को यहां पर झील के साथ तशबीह दी है। झील गहरी होती है, ठीक है, डल झील, ठीक है, झीले वुलर वगैरह वगैरह। अर्श उनकी झील सी आंखों का इसमें क्या कसूर, मेरे महबूब की आंखें जो हैं वो चमकती हैं, उनकी गहराई काफी ज्यादा है एक झील की तरह। अब इसमें महबूब का क्या कसूर है, वो अगर खूबसूरत है, उसकी आंखें अगर खूबसूरत है, डूबने वालों को गहराई का अंदाजा न था। अब जो लोग उनकी, मेरे महबूब की, या मैं अगर मैंने अपने महबूब की आंखें देखी, मैं उनमें डूब गया, लेकिन मुझे उस गहराई का अंदाजा नहीं था। यही कह रहा है शायर। शायर अपने तखल्लुस के साथ कहता है उनकी झील जैसी गहरी आंखों का क्या कसूर है। असल में कसूर डूबने वालों का है, उनको पहले सोचना है, समझना है, देखना है कि भाई अंजाम क्या होगा, कहीं हम उस गहराई में ना फंसे। तो शायर यही कह रहा है कि उन डूबने वालों को गहराई का अंदाजा नहीं था। या खुद के बारे में कह रहा है कि मुझे उसका अंदाजा नहीं था कि मेरे महबूब की आंखें इतनी खूबसूरत, इतनी चमक है, इतनी गहराई है, मुझे मालूम नहीं था कि मैं इसमें डूब जाऊंगा। मतलब ये कि महबूब की आंखों की कशिश और गहराई, वो अट्रैक्शन जो उनकी आंखों है या उसकी जो गहराई है, कि आशिक खुद उसमें डूब जाता है और फिर अपनी कमजोरी को महबूब की आंखों पर, फिर वो अपनी कमजोरी को महबूब की आंखों पर डालता है कि भाई मेरे महबूब का
قصور ہے لیکن قصور اپنا ہوتا ہے، کیونکہ ہم ان آنکھوں کی اس کشش کو دیکھ کر انسان جو ہے اٹریکٹ ہوتا ہے اور ان آنکھوں میں ڈوب جاتا ہے۔ یہی کہہ رہا ہے کہ عرش ان کی جھیل سی آنکھوں کا، اس میں کیا قصور، ڈوبنے والوں کو گہرائی کا اندازہ نہ تھا۔ تو یہ تھی پہلی غزل عرش صحبائی کی۔ اس کے بعد دوسری غزل ہے بیٹا، دوسری غزل دیکھیے، مجھے امید ہے کہ یہاں تک آپ کو سمجھ آیا ہوگا۔ ہر ایک رنگ میں کاٹیں گے ہم سزا ہی سہی، زندگی کسی مفلس کی بد دعا ہی سہی۔ تو اس میں جو ردیف ہے، صحیح ہی صحیح ہی صحیح، یہاں پر کیا ہے، سزا قافیہ، دعا قافیہ۔ ہر کیا کہہ رہا ہے شاعر، ہر ایک رنگ میں کاٹیں گے ہم سزا ہی صحیح، زندگی کسی مفلس کی بد دعا ہی صحیح۔ یعنی شاعر کہتا ہے کہ ہم زندگی کو ہر رنگ میں گزار لیں گے، چاہے زندگی میں دکھ ملیں گے، چاہے زندگی میں خوشیاں ملیں گی، چاہے زندگی میں مصائب ملیں گے، چاہے زندگی میں غم ملیں گے، ہم ہر ایک لحاظ سے زندگی گزار لیں گے۔ یا ہر ایک رنگ میں کاٹیں گے ہم سزا ہی صحیح، شاید ہمیں زندگی میں ہمیشہ سزا ہی کاٹنی ہے، شاید ہمیں زندگی میں ہمیشہ مشکلوں کا ہی سامنا کرنا ہے۔ زندگی کسی مفلس کی بد دعا ہی صحیح، جیسے لگ رہا ہے کسی مفلس، کسی غریب، کسی مظلوم نے بد دعا دی ہو مجھے، اس لیے میری زندگی جو ہے سزا میں کٹ رہی ہے۔ شاعر کہتا ہے کہ ہم زندگی کو ہر رنگ میں گزاریں گے، چاہے یہ سزا ہی کیوں نہ ہو، جیسی بھی زندگی ہے۔ چلو یار، مجھے زندگی میں غم ملے ہیں، میں زندگی میں ہمیشہ مایوس ہوں، اس لیے مجھے یاسر کا امام کہا جاتا ہے، میں ایسے ہی زندگی گزاروں گا۔ چلو مانتے ہیں جیسے کسی بد دعا ہے، یہ کسی مفلس کی، کسی غریب کی جو کوئی بد دعا ہے، اگر زندگی کسی مفلس کی بد دعا کے نتیجے میں ملی ہے، تب بھی ہم اسے اب جیسی ملی ہے ویسی ہم نے گزارنی ہے۔ مطلب یہ کہ شاعر زندگی کے دکھوں اور مشکلات سے بھاگنے کے بجائے انہیں قبول کرتا ہے۔ یہ اچھا پوائنٹ ہے یہاں پر۔ یعنی کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ ہمیں مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے، بہت سارے دکھ غم ملتے ہیں، بہت سارے حادثات ہوتے ہیں لائف میں، انسان پھر امید ہی ہار بیٹھتا ہے، انسان کی جو امید ہے وہ پست ہو جاتی ہے، انسان ہار مان لیتا ہے۔ لیکن شاعر کہہ رہا ہے کہ میں ہار نہیں مانوں گا، میں رکوں گا نہیں، میں جھکوں گا نہیں، میں ان مشکلات کا ڈٹ کر مقابلہ کروں گا۔ اور یہی بچوں آپ نے کرنا ہے۔ آپ آج پڑھ رہے ہو، آپ آج زندگی میں محنت کر رہے ہو، آپ کو معلوم ہے کہ ہمیں آگے جانا ہے، لیکن آپ نے کرنا کیا ہے؟ زندگی میں آپ کو مشکلیں آئیں گی، اس راستے میں آپ کو رکاوٹیں آئیں گی، لیکن آپ نے کرنا کیا ہے؟ آپ نے ان کا ڈٹ کر مقابلہ کرنا ہے، اور سیسا پلائی ہوئی دیوار کی طرح آپ نے ان مصائب کے سامنے کھڑا رہنا ہے اور ان کا سامنا کرنا ہے۔ آپ نے رکنا نہیں ہے، ڈرنا نہیں ہے۔ بھائی جو مشکلات سے ڈرے گا نا، وہ کبھی نہیں جیے گا، وہ کبھی کامیاب نہیں ہوگا۔ تو آپ کو لائف میں رکاوٹیں آئیں گی، اس کامیابی کے راستے میں جو آپ نے اختیار کیا ہے، جس کے پہلے پڑاؤ میں آپ 10ویں جماعت میں ہو نا، ابھی یہ پہلا پڑاؤ ہے آپ کی کامیابی کا، اٹ از جسٹ بگننگ۔ اور آگے آپ کو بہت ساری دشواریوں کا سامنا کرنا پڑے گا، مشکلات کا سامنا کرنے پڑے گا۔ لیکن بچوں، میں آپ سب سے کہہ رہا ہوں جو ابھی جو بات کر رہے ہیں یار کمنٹ میں، یار سنو یار، یہ بات تو سنو، پڑھنا نہیں ہے چھوڑو، مت پڑھو، لیکن یہ بات تو سنو یار، زندگی میں آپ نے کن چیزوں کو فیس کرنا ہے ہم نے وہ دیکھا ہے، اور ہم آپ کو پہلے ہی کہہ رہے ہیں کہ بھائی آپ نے کرنا کیا ہے۔ تو بھائی ان باتوں پر غور کیجیے، آپ ان پر غور کیجیے اور زندگی میں ان چیزوں کو اپلائی کیجیے، تو زندگی میں مشکلات آئیں گی، ان سے ڈرنا نہیں ہے، گھبرانا نہیں ہے۔ آپ گر جاؤ گے، کوئی بات نہیں، لیکن جو گرتا ہے وہی سنبھلنا سیکھتا ہے، جو میں آپ کو بار بار کہتا ہوں۔ تو چلو، شاعر بھی یہی کہہ رہا ہے، ہر ایک رنگ میں ہم کاٹیں گے سزا ہی صحیح، زندگی کسی مفلس کی بد دعا ہی صحیح۔ یہ میرا فیوریٹ شعر ہے۔ اس میں نہ اس کو بھول یا نہ اس کو بھول کہ میں نے تجھے کیا تخلیق کریٹ بنانا، یہ اور بات ہے تو وقت کا خدا ہی صحیح۔ برائے کرم آپ سب پہلے اس شعر پر غور کرو بچوں، بعد میں چیٹ کرو، بعد میں آپ چیٹ کرو، آپ جو آپ کی بات ہے نا، یا پہلے وہیں پر رکو، اس کے بعد یہاں سے کنٹینیو کرو۔ لیکن یہ سنو، نہ اس کو بھول کہ میں نے تجھے کیا تخلیق۔ بیٹا تخلیق مطلب بنانا، تخلیق کریٹ کرنا۔ جس طرح ہمارا بنانے والا جو ہے نا وہ کون ہے؟ خالق اس کو کہتے ہیں، کریٹر، اور ہم اس کی مخلوق ہیں، کریشن۔ نہ اس کو بھول کہ میں نے تجھے کیا تخلیق، پہلے ہی اپنے بارے میں کہہ رہا ہے۔ مثال کوئی محبوب ہے اس کا جو فن ہے، اس کا جو آرٹ ہے، جس کی وجہ سے اس کا نام ہے، یہ اپنے محبوب کے کہہ رہا ہے کہ آپ اس چیز کو مت بھولو، آپ کو جو اس وقت نام ملا ہے وہ میری وجہ سے ملا ہے۔
کیونکہ آپ کا بنانے والا میں ہوں, آپ کو سپورٹ کرنے والا میں ہوں, آپ کو کامیاب کرنے والا میں ہوں. لیکن یہ اور بات ہے, تو وقت کا خدا ہی صحیح. آج لیکن وقت اور ہے, آج آپ بڑے آدمی ہو, آج آپ بڑے عہدے پر ہو, یہ اور بات ہے, لیکن اپنی بنیاد کو نہیں بھولنا ہے. اب دوسرا معنی دیکھیے, شاعر ہمیں اس بات کی یاد دہانی کرا رہا ہے. شاعر یہ کہنا چاہتا ہے کہ ہر عظیم مقام پر پہنچنے والے شخص کو اپنے تخلیق کار اور چاہے وہ خدا ہو, استاد ہو یا والدین کا احسان بھی نہیں بھولنا چاہیے. یعنی شاعر کہتا ہے آپ کی لائف میں, آپ کی زندگی میں بہت سارے لوگ آپ کو بنانے والے ہیں. سب سے پہلے ہمارا خالق ہے, خدا, اللہ, مالک, جو ہمارا بنانے والا ہے. تو یہ ہم نے یاد رکھنا ہے کہ بھائی ہماری بنیاد جو ہے, ہماری اصل جو ہے, ہمارا خالق جو ہے وہ ایک ہے. دوسرا, زندگی میں آپ کو استاد بھی بنانے والے ہوتے ہیں. استاد آپ کی رہنمائی کرتا ہے, آپ کو گائیڈ کرتا ہے اور آپ کو عروج پر پہنچاتا ہے, مقام پر پہنچاتا ہے. اسی طرح آپ کا بنانے والا آپ کے والدین ہوتے ہیں. آپ کے والدین خون پسینہ ایک کرتے ہیں اور اپنی ہر چیز قربان کر دیتے ہیں, اور تب جا کے آپ ایک صحیح مقام پر پہنچ جاتے ہو. لیکن دیکھو شاعر کیا کہہ رہا ہے, شاعر کہہ رہا ہے کل آپ کامیاب ہو جاؤ گے, اس میں کوئی شک نہیں. کل آپ ڈاکٹر بن جاؤ گے, کل آپ بڑا عہدہ حاصل کرو گے, کل آپ بڑی کرسی حاصل کرو گے, کل آپ نے ایک بڑا کامیاب آدمی, کامیاب انسان بننا ہے, اس میں کوئی شک نہیں. لیکن آپ نے اپنی اصل کو یاد رکھنا ہے, آپ نے اپنی بنیاد کو یاد رکھنا ہے کہ یار میرا بنانے والا ایک ہے, کہ یار میں اگر اس مقام پر پہنچا ہوں, میں ایک بڑا آفیسر, ایک بڑا انسان, ایک کامیاب انسان بن چکا ہوں, لیکن اس کے پیچھے میرے اساتذہ کی محنت ہے, اس کے پیچھے میرے والدین کا خون پسینہ ایک ہے. وہ والدین جو دن رات ایک کرتے ہیں اور چاہتے ہیں کہ نہیں میرا بچہ, میری بیٹی, میرا بیٹا جو ہے یہ زندگی میں کامیاب ہونے چاہیے, اگرچہ ہم کامیاب نہیں ہوئے. وہ اپنی خواہشات کو قربان کر دیتے ہیں, وہ اپنے خوابوں کو قربان کر دیتے ہیں. شاعر یہی کہہ رہا ہے, یہ یاد دہانی کر رہا ہے کہ کل آپ نے بڑا آفیسر بننا ہے, کل آپ نے بڑا آدمی بننا ہے, لیکن آپ کو اپنی بنیاد کو نہیں بھولنا ہے. آپ کی جو اصل ہے وہ آپ کا خالق ہے, آپ کی جو بنیاد ہے وہ آپ کے استاد ہیں, آپ کے جو بنانے والے ہیں وہ آپ کے والدین ہیں. تو ان چیزوں کو کبھی مت بھولنا. ایسا ہوتا ہے یار, آج بڑے آپ دیکھیے نا, بیٹا بیٹی فورن میں ہیں, ڈاکٹر ہیں, انجینئر ہیں, وغیرہ وغیرہ, لیکن ماں باپ یہاں اکیلے گھر میں, بوڑھے ماں باپ, ضعیف ماں باپ کمرے میں اکیلے ہیں. ایسا کبھی مت کرنا یار. آپ کہیں بھی جاؤ, آپ کامیاب رہو, آپ خوش رہو, لیکن کبھی اپنے ماں باپ کو مت بھولنا, کبھی اپنے ماں باپ کو مت بھولنا. اور ایک استاد, آپ کو معلوم ہے ایک استاد 10,000 کی سیلری لیتا ہے. آپ دیکھیں نا پرائیویٹ اسکول میں 10,000 کی سیلری لیتا ہے, لیکن وہ آپ کو ڈاکٹر بناتا ہے, وہ آپ کو انجینئر بناتا ہے. ایک استاد, آپ سمجھیے ایک استاد جو ہے ایک درخت ہے, ایک پیڑ ہے, اور اس کی جو شاخ ہے نا وہ آپ ہو. کوئی ڈاکٹر ہے, کوئی انجینئر ہے, کوئی IAS آفیسر ہے, کوئی KS آفیسر ہے, کوئی کچھ اور ہے. تو بھائی یہ استاد آپ کا بنانے والا ہے, یہ ماں باپ آپ کے بنانے والے ہیں. تو بیٹا کبھی ایسا مت کرنا, اپنے ماں باپ کو کبھی مت بھولنا, اپنے اساتذہ کو کبھی مت بھولنا, ان کی محنت کو. بھائی محنت آپ کرتے ہو, اس میں کوئی شک نہیں, لیکن یاد رکھنا کل کو آپ کے دماغ میں یہ چیز نہیں آنا چاہیے کہ یہ یار تو میری محنت تھی یار, قابل تو میں خود تھا, میں نے تو خود محنت کی ہے, یہ سب کچھ تو میرا ہے, اپنا ہے. ایسا کبھی نہیں ہونا چاہیے. اور ایسا ہوتا بھی ہے, ہم اپنے خالق کو بھول جاتے ہیں. اپنی اگر آپ آج زیرو پر ہو, انشاءاللہ آپ ہیرو بن جاؤ گے. اگر آپ آج یہاں پر ہو بیٹا, یہاں پر آپ یہاں پہنچو گے, لیکن اس وقت بھی آپ کو یہ یاد رکھنا کہ بھائی میں کہاں سے آئی ہوں, کہاں سے آیا ہوں. ٹھیک ہے بیٹا. تو کیا کہہ رہا ہے, نہ اس کو بھول کہ میں نے تجھے کیا تخلیق, یہ اور بات ہے, تو وقت کا خدا ہی صحیح. یعنی شاعر اس بات کی یاد دہانی کروا رہا ہے کہ ہر عظیم مقام پر پہنچنے والے شخص کو اپنے تخلیق کار, چاہے وہ خدا ہو, استاد ہو, والدین کا احسان بھی نہیں بھولنا چاہیے. اس شعر میں انسان کے فطری غرور یا خود مختاری کو توڑا گیا ہے. انسان جب کوئی مقام حاصل کرتا ہے, کوئی بڑا عہدہ حاصل کرتا ہے, بیٹا ایگو کا شکار ہوتا ہے, وہ انا کا شکار ہو جاتا ہے, وہ غرور کا شکار ہو جاتا ہے, اس میں گھمنڈ آتا ہے. تو اس گھمنڈ کو یہاں پر شاعر توڑنا چاہتا ہے, اس غرور کو یہاں پر شاعر توڑنا چاہتا ہے. وقت کا خدا مطلب کیا ہے بیٹا؟ وقت کا خدا سے مراد ہے یہ بھی کہ آپ کل کیا ہو سکتے ہو, آپ کل کامیاب ہو سکتے ہو. انسان اپنے وقت میں بہت کامیاب ہوگا, یہ وقت کا خدا ہے, اور یا طاقتور ہوگا, لیکن اس کی کامیابی کے باوجود اس کو
اس کی کامیابی کے باوجود انسان تو یہ نہیں بولنا چاہیے کہ اس کی بنیاد کس نے رکھی تھی اور وہ کس کے ذریعے اس مقام پر پہنچا تھا۔ بچوں یاد رکھنا، آپ کو کامیاب کرنے کے لیے ایک بہت بڑی ٹیم لگی ہوئی ہے، اور آغاز آپ اپنے ماں باپ سے کیجیے۔ آپ کے ماں باپ لگے ہوئے ہیں، دن رات محنت کرتے ہیں، خون پسینہ ایک کرتے ہیں، میرا بیٹا کامیاب ہونا چاہیے، میری بیٹی اعلیٰ مقام پر پہنچنی چاہیے۔ آپ کے اساتذہ لگے ہوئے ہیں، دن رات محنت کرتے ہیں، دن رات آپ کی رہنمائی کے لیے آسان طریقے ڈھونڈتے ہیں کہ نہیں ہمارے بچے کامیاب ہونے چاہیے۔ اور پتا ہے یہاں پر ایک چھوٹا سا کیمرہ لگا ہوا ہے، لیکن معلوم ہے آپ کو اس کے پیچھے کتنی بڑی ٹیم ہے؟ بہت بڑی ٹیم ہے میری جان، بہت بڑی ٹیم ہے جو دن رات سوچتے رہتے ہیں کہ بھائی کس طرح ہم بچوں کے جو مسائل ہیں، بچوں کی جو مشکلیں ہیں ان کو حل کریں گے۔ یہ صرف ٹیچر پڑھانے والا نہیں ہے، اس کے پیچھے ایک بہت بڑی ٹیم ہے، بہت بڑی۔ آپ کے دماغ میں اگر یہ چیز ہوگی کہ بھائی بزنس ہے اس کو نکالو، اس کے پیچھے خون پسینہ ہے، اس کے پیچھے وقت ہے، اس کے پیچھے دن رات ہے، ہر ایک سوچتا ہے، روز سوچتا ہے کہ ہم کس طرح اپنے بچوں کو کامیاب کریں گے۔ تو آپ نے اس چیز کو یاد رکھنا ہے، کل کو جب آپ کامیاب ہو جاؤ گے، اعلیٰ مقام آپ نے حاصل کرنا ہے، لیکن اس چیز کو کبھی مت بولنا کہ میری بنیاد کیا ہے، میری اصل کیا ہے، میں زیرو سے ہیرو بنا ہوں، اور آپ کو وہ زیرو یاد رکھنا ہے۔ آپ کو اس چیز کو نہیں بولنا ہے کہ میرا بنانے والا کون تھا، اپنے استاد کو نہیں بولنا ہے، اپنے خالق کو نہیں بولنا ہے، اپنے والدین کو نہیں بولنا ہے۔ اور آپ کو کامیاب کرنے کے لیے بہت سارے جڑے ہوئے ہیں، ٹھیک ہے؟ یہی بہت ہے مجھ پر تیری نگاہ ہو، میرے لیے کافی ہے اگر آپ میری طرف ایک نظر کرو۔ یا اللہ میاں بھی ہو سکتے ہیں، یہ شاعر کا اپنا محبوب بھی ہو سکتا ہے۔ ارے میرے محبوب آپ بس ایک نظر میری طرف کرو، آپ اے اللہ اگر آپ ہم پر ایک نظر کرم کرو گے کافی ہے، میرے لیے کافی ہے۔ اللہ کا ہم پر نظر کرنا اس سے بڑھ کر کیا ہو سکتا ہے؟ لیکن تیری نگاہ کا انداز دوسرا ہی صحیح۔ اگر ہم کہیں گے حقیقی مانو اے اللہ آپ غصے سے دیکھ رہے ہو ہماری طرف، آپ شفقت یا محبت سے دیکھ رہے ہو، وہ الگ بات ہے، یہ آپ تک ہے، مجھے اس کے ساتھ کچھ نہیں ہے۔ لیکن بڑی بات یہ ہے کہ آپ میری طرف توجہ ہو رہے ہو، آپ مجھ پر دھیان دے رہے ہو، یا محبوب بھی کہہ رہے ہیں کاش آپ میری طرف دیکھتے، تو آپ کا دیکھنا ہی میرے لیے کافی ہے۔ پھر آپ نفرت سے دیکھو یا محبت سے دیکھو، مجھے اس کے ساتھ کوئی واسطہ نہیں۔ شاعر کہتا ہے میرے لیے یہی کافی ہے کہ تو میری طرف توجہ دیتا، یا میرے لیے کافی ہے آپ میری طرف دیکھتے ہو، دھیان دیتے ہو، چاہے تیری نظر کا انداز بدلا ہوا ہو، چاہے وہ محبت سے نہ ہو، پھر بھی میں خوش ہوں۔ خوش اس لیے ہوں آپ میری طرف دیکھتے ہو، تو یہ نظر کرم ہی سب سے بڑی بات ہے۔ وہ میری روح میں تحلیل ہو چکا ہے عرش، اگر وہ مجھ سے جدا ہے چلو جدا ہی صحیح۔ تحلیل بسنا، ٹھیک ہے، بس جانا۔ تحلیل سے مراد کیا ہے بیٹا؟ بس جانا یا بسنا، دل میں بسنا، تحلیل ہو جانا۔ کیا کہہ رہا ہے شاعر؟ وہ میری روح میں تحلیل ہو چکا ہے عرش۔ بیٹا یہ وہ ہے تھرڈ پرسن، ٹھیک ہے، یہ فرسٹ پرسن سیکنڈ پرسن نہیں، یہ تھرڈ پرسن ہے۔ وہ یہ کوئی بھی ہو سکتا ہے، یہ کوئی خاص شخص بھی ہو سکتا ہے، یہ کوئی محبوب بھی ہو سکتا ہے، یہ کوئی خاص چیز بھی ہو سکتی ہے، یہ کوئی زندگی کا مقصد بھی ہو سکتا ہے۔ وہ میری روح میں تحلیل ہو چکا ہے عرش، وہ جو شخص ہے، وہ جو محبوب ہے، وہ میری روح میں بس چکا ہے۔ اگر وہ مجھ سے جدا ہے چلو جدا ہی صحیح۔ وہ مجھ سے دور ہے، وہ میری نظروں سے دور ہے، وہ مجھ سے جدا ہو چکا ہے، کوئی بات نہیں، لیکن وہ تو پہلے ہی میرے ساتھ ہے۔ وہ میری روح میں تحلیل ہو چکا ہے، وہ میری روح میں بس چکا ہے۔ یعنی یہاں پر دو چیزوں کا ذکر ہے، ایک رشتہ ہوتا ہے ظاہری رشتہ، جسمانی رشتہ، محبوب سامنے ہے، محبت ہے محبوب کے ساتھ، یا وہ کوئی چیز، کوئی مقصد آپ اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہو، محبت ہے، یہ ایک چیز ہے۔ دوسرا، آپ پتہ ہے آپ کو اپنے مقصد سے کتنی محبت ہے؟ آپ کے لیے شعر ہے بچوں، آپ سب کے لیے، جو ابھی یہ چیٹ باکس میں ہے کامنٹ کر رہے ہیں، آپ سب کے لیے شعر ہے۔ دیکھو بیٹا میں آپ سب سے کہہ رہا ہوں، آپ سب کو اپنے اس ایم سے محبت ہے جو آپ آگے بننا چاہتے ہو، جو چیز آپ بنانا چاہتے ہو، جو زندگی میں آپ بننا چاہتے ہو۔ پتہ ہے آپ کو کتنی محبت ہے اس کے ساتھ، مجھے معلوم ہے۔ آپ بھی دن رات ایک کرتے ہو، ہمیں معلوم ہے، آپ وقت ضائع نہیں کرتے ہو، آپ دن رات ایک کرتے ہو۔
और आप जहनी दबाव के शिकार हो चुके हो, डिप्रेशन हो चुका है आप लोगों को कि यार मैं वो मकसद कैसे हासिल करूं, कि यार मैं अपने माँ बाप का नाम कैसे रोशन करूं। आप सबको मोहब्बत है उसके साथ, वो चीज आपके रूह में बस चुकी है। दिन रात आप नए नए तरीके ढूंढते हो कि किस तरह मैं इन चीजों को सॉल्व करूं, किस तरह मैं मुश्किलों को हल करूं। तो आपको उस चीज से मोहब्बत है जो आपके सामने है ही नहीं, यही शायर कह रहा है, क्योंकि वो चीज आपके रूह में है। अगर वो आपसे जुदा है, चलो जुदा ही सही, अगर आप अभी वहां नहीं पहुंचे कोई बात नहीं, लेकिन एक वक्त होगा जब आप वो चीज हासिल करोगे। तो शायर भी कह रहा है यही कि अगर वो मुझसे जुदा है, चलो जुदा ही सही। तो मैं कह रहा था एक है जिस्मानी ताल्लुक, दूसरा है रूहानी ताल्लुक। तो आपको अपने विजन के साथ, अपने मकसद के साथ, अपने उस एम के साथ, अपनी उस कामयाबी के साथ मोहब्बत है, वो रूहानी मोहब्बत। तो कहते हैं ये रूहानी मोहब्बत ही सबसे बड़ी बात है। कभी कभी ऐसा होता है चीजें सामने हैं, मोहब्बत होती है, लेकिन दिल में वो ज्यादा, वो रूह में वो लोग बस नहीं जाते हैं। लेकिन जो दूर होते हैं, जो ओझल होते हैं हमारी नजरों से, जो काफी दूर होते हैं हमसे, उनसे हमें ज्यादा मोहब्बत होती है, उन चीजों से हमें ज्यादा लगाव होता है। ठीक है बेटा, मिसाल के तौर पर हम सबको, हम सब असातिज़ा को आप सबसे मोहब्बत है। आप हमारे सामने नहीं हो, आप हमसे जुदा हो, चलो जुदा ही सही, लेकिन आप सब हमारी रूह में तहलील हो चुके हो, आप सब हमारी रूह में बस चुके हो। और हम भी कोशिश करते हैं, हमारी यही ख्वाहिश है कि आप सब कामयाब हो जाओ। हमारी यही कोशिश रहती है कि हम किस तरह आपकी मुश्किलों को हल करें, किस तरह आपके लिए अच्छे अच्छे आसान आसान तरीके निकालें, ताकि आप अपनी मंजिल की ओर बढ़ते रहो और आपकी जो ये कामयाबी का रास्ता है ये आसान हो जाए। तो बच्चों, मुझे उम्मीद है कि आप सब ने इस शेर को भी समझा होगा, इन तीनों गजलों को भी समझा होगा। तो इंशाल्लाह मिलते हैं एक और लेक्चर में। लेकिन मेरी जान, आपने करना क्या है, अगर आप मजीद तालीमात, मजीद मालूमात हासिल करना चाहते हो, तो आपने बराह रास्त यहां पर जेके बोसवाला की जो यूट्यूब चैनल है, या जो व्हाट्सएप चैनल है, या जो टेलीग्राम चैनल है, यहां पर आपने ज्वाइन करना है और आपको मजीद तफसीलात मिलेंगी। तो मुझे उम्मीद है कि आप सबने अच्छे से आज का जो हमने सबक पढ़ा, अर्श और फानी की जो 2 गज़ल या 3 गज़ल जो हमने आज पढ़ी, आपने आसान तरीके से समझा होगा। बस फिर वीडियो देख लेना या ये नोट्स डाउनलोड कर लेना और पढ़ लेना, अपना वक्त जाया मत करना। तो बेटा दीजिए इजाजत, आप सबकी जहमत इसी के साथ आप सबकी जहमत तमाम दीजिए अपने उस्ताद खान जाहिद को इजाजत। मिलते हैं कोई क्लास में, तब तक के लिए आदाब, अस्सलाम वालेकुम।